your miracle day. Praise the Lord. خدا یسوع مسیح کے عظیم نام میں آپ سب کی خدمت میں پاسٹر شہزاد کا بہت بہت سلام. میرے عزیزوں, میرا دل خدا کی پاک حضوری میں شکر گزاری سے بھرا ہے. ہمارا خداوند زندہ ہے, وہ مہربان خداوند ہے, اس کے وعدے لا تبدیل ہیں, وہ وعدوں میں سچا خدا ہے. اور آج خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کے دیے گئے وقت کے لیے, اس خوبصورت دن کے لیے جو خداوند نے ہمیں دیا ہے, اور ہم مل کر خدا ہم کی شکر گزاری بھی کرتے ہیں. تو میرے عزیزوں, آج اس بات کے لیے بھی خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آج خدا ہم نے اپنے خادمین کو ہمارے پاس بھیجا ہے تاکہ ہم اس کے کلام کی باتوں کو لے کر, اس کے منہ کی باتوں کو لے کر آپ تک پہنچیں. تو آپ اس وقت پریس ٹی وی دیکھ رہے ہیں, خدا کی تعریف کرتے ہیں پریس ٹی وی کے لیے اور ساری نشریات کے لیے جو خدا کے لوگوں کے ساتھ مل کر آپ لوگوں تک پہنچائی جاتی ہیں. تو آج بھی ہم خدا کے کلام کی بہت ساری باتیں آپ تک لے کر آئے ہیں, اور خدا کے خادمین کی آج گواہیوں کو بھی سنیں گے کہ خدا نے کیسے ان کی زندگی میں اپنے کام کو شروع کیا, خدا نے کیسے ان کی زندگی کو چینج کیا, خدا کیسے ان کی زندگی میں تبدیلی لے کر آئے, اور آج خدا انہیں اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو آئیں سب سے پہلے اپنے سروں کو جھکائیں گے, خدا کے خادم پاسٹر یوسف ایم دانیال صاحب کے ساتھ مل کر ہم پروگرام کے لیے دعا کریں گے. پیارے خداوند, قادر مطلق آسمانی باپ, میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے کہ تو نے آج موقع دیا ہے کہ تیرے لوگوں کے ساتھ مل کر تیرے حضور شکر گزاری کی جائے اور تجھے مبارک کہا جائے. تو مبارک خدا, تو بھلا خدا, آج کے سارے اس پروگرام پر تیری برکت مانگتے ہیں خدا. کلام مقدس کی جتنی بھی سچائی کی باتیں بیان کی جائیں وہ سننے والوں کے لیے باعث سے برکت ہوں. دل سے تیرا شکریہ ادا کرتا, تیری تعریف کرتا, تجھے مبارک کہتا, تجھے دھنواد کہتا ہوں. ساری عزت تجھے ملے, سارا جلال تجھے ہی ملے, ہم گھٹیں اور تو بڑھے. یہ دعا تیرے بیٹے یسوع المسیح ناصری کے نام سے مانگتے ہیں, آمین. آمین, آمین. تو خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں میرے عزیز اس کے خادمین کے لیے, خدا نے جنہیں اب آج یہاں پر بھیجا ہے تاکہ اس کے کلام کی باتیں آپ تک پہنچائی جائیں. تو آئیں سب سے پہلے ہم خوبصورت گواہیوں کو سنتے ہیں کہ خدا کیسے اپنے خادمین کی زندگی میں تبدیلی کو لایا, اور آج خدا انہیں اپنے جلال کے لیے, اپنی قدرت کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو آئیں سب سے پہلے میں خدا کے خادم کا تعارف کرواتا چلوں. خدا کے خادم پاسٹر یوسف ایم دانیال جو کہ شانتی نگر سے ہیں, اور آج وہ ہمارے ساتھ ہیں. پر سب ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں آپ کے لیے اور آپ کی ساری خدمت کے لیے. ان کے ساتھ ہمارے پیارے بھائی جناب اجمل شہزاد کھوکر صاحب جو کہ سیاسی کارکن ہیں, اور اپنے لوگوں کے لیے دن رات وہ محنت کرتے ہیں تاکہ ہر طرح سے قوم کی اور ملک کی خدمت کی جائے. ہم آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں برادر. اور ان کے ساتھ پاسٹر شہزاد یوسف جو کہ حیدرآباد سندھ گھوٹکی سے ہمارے ساتھ ہیں, ہم آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں. خدا آپ کو برکت دے آپ کی خدمت کے لیے کہ آپ اس ایریا کے اندر خدا کی خدمت کر رہے ہیں جہاں پر کلام کو لے کر جانا, منادی کرنا ان ایریاز کے اندر انتہائی مشکل ہے, لیکن خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو میرے عزیزو آئیں آج خدا کے لوگوں سے ان کی گواہیوں کو سنتے ہیں کہ خدا کیسے ایک بڑی تبدیلی ان کی زندگی میں لایا, اور آج خدا انہیں اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو پاسٹر یوسف صاحب, جس طرح کہ آپ ایک عرصہ دراز سے خدا کی خدمت کر رہے ہیں, اور تقریباً کوئی اباو 35 ایئرس کی کو 35 سال سے زیادہ آپ کی خدمت کو ہو چکے ہیں, اور خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ آج آپ اپنی گواہی جو ہے اس کو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ آج آپ کی گواہی کلیسیا تک, عوام تک پہنچے کہ خدا ہم نے کیسے آپ کو بدلا اور آج خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. آمین. سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح کے عظیم نام میں آپ سبوں کو, سننے والوں کو میرا بہت بہت سلام. میں شکر گزار ہوں خداوند کا کہ اس نے مجھے موقع فراہم کیا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ میرا خدا کتنا بڑا ہے اور کس طور سے وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے. آج میرے لیے یہ بڑے فخر کی بات ہے پادری صاحب کے ساتھ مل بیٹھنا, ان کی ٹیم کے ساتھ. ان کا بہت شکریہ. میری یہ دعا ہے کہ خدا آپ کو اور زیادہ برکت دے, سننے والوں کو برکت دے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں, آج سے 28 سال پہلے میں ایسا نہیں تھا. میں ایک بھٹے پر اینٹیں بنانے والا شخص تھا, لیکن میں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا. میں نے توبہ کی, میں نے بپتسمہ لیا, خدا نے روح کو سے معمور کیا, اور میں نے اپنی زندگی خداوند کے لیے کمٹ کی کہ خداوند میں تیری مرضی کو پورا کرنا چاہتا ہوں, تیری خدمت کرنا چاہتا ہوں. لیکن جو ہی میں نے خدمت کا آغاز کرنے کے لیے فیصلہ کیا, حالات, مسائل, مشکلاتیں دن بدن اور زیادہ بڑھتی گئیں.
हालात ख़राब होते गए, लेकिन मैं शुक्र गुज़ार हूँ खुदा के कलाम का जिसने मुझे आज तक संभाला हुआ है। एक रात मेरी ज़िंदगी में ऐसी भी थी कि मैं अपने लिए मौत मांग रहा था। मैंने कहा खुदा इस जीने से मौत दे दो बेहतर है, लेकिन मैं शुक्र गुज़ार उस रात खुदा ने मेरे साथ कलाम किया कि मैं तुझे ज़िंदगी दूंगा, मैं तेरा खुदा हूँ, मैं तुझे संभालूंगा क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। मैंने कहा खुदा मेरे हालात, मेरे मसाइल, मेरी मुश्किलात इतनी ज़्यादा हैं, मैं किस तरह से इनको इनमें से निकल सकता हूँ, तू मेरी मदद कर और मुझे खुदावंद मौत दे। लेकिन उस रात खुदा ने कलाम किया मैं तुझे ज़िंदगी दूंगा। आज मैं शुक्र गुज़ार हूँ, मैंने भी खुदावंद को कहा खुदावंद अगर तू इस भट्ठे की ज़िंदगी से मुझे आज़ाद कर देगा मैं पूरी ज़िंदगी तेरी खिदमत करूँगा। खुदा ने 1988 में बेनज़ीर को इस्तेमाल किया, उसने जो भट्ठा मज़दूर थे उनको आज़ाद करवाया जिनमें एक मैं हूँ। आज मैं शुक्र गुज़ार हूँ खुदावंद का कि उस वक्त से लेकर आज तक खुदा ने मुझे संभाला, खुदा ने मेरी हिफाज़त की, मदद की। एक वक्त था मेरे पाँव में पहनने के लिए जूती ना होती थी, ये मेरे हाथ आज खूबसूरत नज़र आते हैं, इन हाथों में कोड़ियों की तरह खून, मेरे कपड़े फटे होते थे, लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ मैंने इसको बाइबल पर को पढ़ना नहीं छोड़ा, दुआ करना नहीं छोड़ा और मेरे खुदावंद ने भी मुझे नहीं छोड़ा। एक वक्त था मेरे पास कुछ नहीं था, गुर्बत की इंतहा ये थी कि मेरे घर में एक वक्त पानी पीने के लिए गिलास भी नहीं था, लेकिन आज खुदा का शुक्र करता हूँ दुनिया की सारी चीज़ें जो मेरी ज़रूरत की हैं मेरे खुदा ने मुहैया की हैं और वो कर रहा है। जब से मैंने खिदमत का आगाज़ किया बाइबल कॉलेज में 1988 में मैंने ट्रेनिंग शुरू की और 2 साल ट्रेनिंग के बाद मैंने शांतिनगर में एक टिब्बा पर खिदमत का आगाज़ किया और खुदा का शुक्र करता हूँ उस वक्त ना चर्च था ना कोई चर्च की जगह थी, लेकिन आज खुदा उनका शुक्र करता हूँ उसी चर्च से खुदा ने और बाबरकत बनाया, हमने 3 और होम चर्च भी शुरू किए हुए हैं, उसके लिए भी खुदा का शुक्र करता हूँ। और दिन ब दिन एक वक्त था कि कुछ भी नहीं था, आज मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा का कि खुदा ने हर दुनिया की जो ज़रूरत की चीज़ें मुझे दी हैं। एक मेरी बीवी है, मैं उसके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ, 4 बच्चे 2 बेटे हैं 2 बेटियाँ हैं, बड़ा बेटा मेरे साथ खिदमत में है और बाकी बच्चे जो हैं वो अभी ट्रेनिंग कर रहे हैं, मैं इसके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ। इसी तरह कलीसिया दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और खुदावंद के नाम को जलाल मिल रहा है। मैं उन प्यारों को ये बताना चाहता हूँ जो आज हालात में मसाइल में मुश्किलात में हैं, वो समझते शायद मेरा कोई नहीं, मैं ईमान रखता हूँ जिस खुदा ने मुझे संभाला है वो खुदा आपको संभालेगा, वो खुदा आपकी हिफाजत करेगा और वो आपके लिए भी सब कुछ मुहैया करेगा। और आज इसी तरह खुदा ने मेरे लिए सब कुछ जो मेरी ज़रूरतें हैं मुहैया की हैं, कर रहा है, मैं इसके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ। आमीन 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 आमीन। बड़ी खूबसूरत टेस्टिमनी है कि खुदा हमें घूरे पर से उठाता और तख्ते शाही पर। आमीन। ये उसके वादे हैं उसके लोगों के लिए। आप हालात के अंदर घिरे हुए हैं, मुश्किलात के अंदर घिरे हुए हैं, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, आपका खुदा इन तमाम हालात से ज़्यादा कुदरत वाला है। आमीन। आप गुर्बत के अंदर हैं, पस्तहाली के अंदर हैं, आप बेरोज़गार हैं, आप गुर्बत का शिकार हैं, घर नहीं है, लेकिन मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ ये सारी चीज़ें खुदा हमें देने की कुदरत रखता है। कलाम में लिखा है पहले तुम उसकी बादशाही की तलाश करो तो ये सारी चीज़ें तुम्हें अनाम में मिल जाएंगे। अगर आज तक आपने यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, अगर आज तक आपने अपनी ज़िंदगी यीशु मसीह को नहीं दी, आप उससे दूर हैं, तो आज वक्त है कि उसके करीब आ जाइए, वो आपकी परेशानियों को आपके मुश्किल हालात को बदल कर आपको खुशी और शादमानी देगा। आए हमारे साथ हमारे प्यारे भाई जनाब अजमल शहजाद खोखर साहब, हम आपको एक बार फिर वेलकम कहते हैं और चाहूँगा ज़रूर आप भी हमें अपनी गवाही बताइए, कब आपने इस काम का आगाज़ किया, अपने कैरियर के बारे में ज़रूर बताइए, अपने बिजनेस के बारे में बताइए, अपनी जो आपकी गवाही है कि खुदा ने कैसे आपको ब्लेस किया, ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच जी भाई साहब। मैं सबसे पहले पास्टर शहजाद साहब गॉड ब्लेस का, प्रेज़ टीवी का, जिसके आप चेयरमैन भी हैं, मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने आपको इस्तेमाल किया है और आप तमाम खुदा के खादमीन को और सोशल और सियासी तमाम लोगों को बुलाते हैं और खुदामंद के नाम के जलाल के लिए काम करते हैं। आमीन। कि खुदामंद आपको और अपने नाम के जलाल के लिए इस्तेमाल करें। प्रेज़ द लॉर्ड। भाई साहब, इस तरह से है कि मैं छोटा था 13 साल का, तो मेरे डैडी जी की डेथ हो गई, मेरे डैडी डॉक्टर थे, उनकी डेथ हो गई और उसके बाद हमारी वालदा ने हमें पाला है। मेरी मदर जो हैं, वालदा मेरी,
वो नर्सिंग सिस्टर थी। हम चार भाई हैं और एक हमारी बहन है, और हमारी माँ ने हमें बड़ी दिलेरी से और बड़ी जुरत से और बड़े प्यार और मोहब्बत से हमें पाला और पढ़ाया। हमारी कहीं पे भी पढ़ाई को उन्होंने स्टॉप नहीं होने दिया। ये खुदावंद के नाम को जलाल जाता है कि क्रिश्चियंस जितने बच्चे हैं, मैं आज भी कहता हूँ कि हम सबको ही पढ़ना चाहिए, हमारे बच्चों को ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि पढ़ाई लिखाई के ज़रिए, मैं समझता हूँ हमारी वालदा यंग थी, 35 ईयर थी उनकी एज जब मेरे डैडी की डेथ हुई, और मेरे डैडी की डेथ जब हुई उनकी 45 ईयर थी एज, और हमारी वालदा ने हमें पाला अपनी ट्रेनिंग के सर पे, उनके पास ट्रेनिंग थी तो उन्होंने हमें पाला। कि मैं कहूँगा कि सभी को पढ़ना चाहिए, हर इंसान को पढ़ना चाहिए, ख़ास तौर पे क्रिश्चियंस को। मैं कहता हूँ चूँकि बियंगा क्रिश्चियन, एक मैसेज है जो आज खुदा ने हमें मौका दिया है प्रेज़ टीवी की तरफ से कि लोगों तक जाएगा, कि तमाम माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को पढ़ाएं, ताकि किसी भी मुश्किल वक़्त में वो पढ़ाई और ट्रेनिंग्स उनके काम आए, और वो जो है किसी भी ऐसे जो है हालात में वो अपने बच्चों को पढ़ा सकें। और मेरी ज़िंदगी का सारा क्रेडिट तो जी मेरी मदर को ही जाता है, क्योंकि डैडी की तो डेथ हो गई, और मेरे भाई हैं, मैं सेकंड नंबर पे हूँ, सिस्टर से थर्ड पे, सबसे बड़ी हमारी सिस्टर है रूही शैला खोखर, और उसके बाद अकमल शिराज खोखर, फिर मैं अजमल शहजाद खोखर, फिर मेरा छोटा भाई है पास्टर असद खोखर, फिर पास्टर अज़र खोखर। और इसी तरह खुदा ने मुझे सरफराज किया है कि आगे जैसे हम चार भाई और एक बहन है, इसी तरह खुदा ने मुझे ब्लेस किया है, मेरे चार बेटे और एक बेटी है, खुदा की शुक्र, अरबाज खोखर, अनीक खोखर, अभिषेक खोखर, असवंत खोखर, और बेटी का नाम है नायाब अजमल खोखर, और मेरी मिसिज़ का नाम है अंबर जरीन, वो भी नर्सिंग सिस्टर है 17 ग्रेड की। और मेरे घर में भी सिर्फ मैं डॉक्टर नहीं हूँ, सेम हमारी फैमिली का ही सिस्टम है, मदर मेरी नर्सिंग सिस्टर थी, मेरी मिसेज नर्सिंग सिस्टर है, मैं खुद प्रॉपर्टी का काम करता हूँ, और एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ह्यूमन इको फेयर एंड वैल्यूज़ ऑफ ईस्टर्न नेशन, मैं सीनियर सिटीजन के लिए काम करता हूँ, 2005 से मैं बाकायदा बुज़ुर्गों के लिए काम कर रहा हूँ। और चूँकि मैं पोलिटिकल वर्कर तो हूँ, आपको पता है मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ हूँ, मैं जोहानाबाद का प्रेजिडेंट हूँ, और हमारी जो नेशनल पीस कमेटी है मियां साहब की निगरानी में जो चलती है, नेशनल पीस कमेटी का मैं पंजाब का और इंटरफेथ आर्मी का मैं पंजाब का कोऑर्डिनेटर हूं। और मैं तो हमेशा ये कहता हूं कि हम जो भी करेंगे, चूँकि हम क्रिश्चियन हैं, अपने मुल्क और कौम की खिदमत भी करते हैं और करते रहेंगे, और सबसे ज़्यादा हमें अपनी जो है एम्पावरमेंट, वो हमें अपनी जो है हटानी है, और अपनी कौम को पढ़ाई के लिए जो है सबसे मैं कहता हूँ हमारा जो है ना वो एजुकेशन का है, कि हाँ जी हम एजुकेशन में हमें आगे बढ़ना चाहिए, दूसरी जो तमाम चीज़ें हैं टेक्निकल जो ट्रेनिंग्स हैं और एजुकेशन है, इस पे हमें ज़ोर देना चाहिए, और खुदा के कलाम को जो है मद्देनज़र रखना चाहिए, और उसकी हर बात पर चलना चाहिए, और खुदावंद के पाक कलाम को ही जो पूरी दुनिया में फैलाएंगे हम अपने कामों से, अपनी बातों से, और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम की आयत। आमीन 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 आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे, और ये बड़ी खूबसूरत गवाही है कि आपके बाप के बाद आपकी वालदा ने आपकी केयर की, और आज आप इस मुकाम पर खड़े हैं। के बाद हमारे प्यारे भाई पास्टर शहजाद यूसुफ, मैं चाहूँगा कि ज़रूर आप भी अपनी गवाही जो है वो हमारे साथ शेयर कीजिए। थैंक यू पाजी साहब, खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद ने आज मौका दिया कि मैं अपनी गवाही आप तक पहुंचा सकूं। खुदावंद का शुक्र है, आज से कुछ साल पहले मैं इस तरह का नौजवान नहीं था, मैं एक मसीही घराने में पैदा ज़रूर हुआ, लेकिन मैं एक पास्टर का बेटा था, लेकिन मेरे काम इस तरह के नहीं थे, खुदा ने मुझे अपनी खिदमत के लिए चुन रखा था। मेरे वालदैन की ख्वाहिश भी ये थी कि मैं खुदा की खिदमत करूँ, उन्हें मुझे खुदा की खिदमत के लिए मखसूस किया हुआ था, लेकिन मैं खुदा से दूर हटता गया, पहले संडे स्कूल जाता रहा, उसके बाद मैंने कराची चला गया, कराची जाकर मैंने बहुत ज़्यादा नशा करना शुरू कर दिया, बुरे काम करने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी मेरी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, और मैंने बहुत ज़्यादा नशा करना शुरू कर दिया था, लेकिन खुदा ने
खुदा ने फिर मेरी ज़िंदगी के अंदर एक बड़ा काम किया। मैं उन दिनों के अंदर शांति नगर में आया हुआ था। शांति नगर में जब मैं आया हुआ था तो वहाँ पर खुदा उनके खादम कलाम सुना रहे थे और मैं चर्च में बैठकर 1-to-1 JM गुटका वो खा रहा था। और जब मैं खा रहा था तो खुदा के खादम ने जब एंड पे अपील की कि कौन मसीह को कबूल करना चाहता है, और खुदा के पाकरू ने खुदा के बंदा के मुँह से ये बात कहलवाई। उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक बेटा शहजाद है जिसे खुदा अपनी खिदमत लेना चाहता है। और मुझे नहीं पता मेरे साथ क्या हुआ, मैंने आंसुओं के साथ वहाँ पर रोना शुरू कर दिया। मेरे साथ पहले मैं मजाक कर रहा था उन लोगों को, खुदा के खादमों को, दोस्तों के साथ बैठकर, लेकिन उसके बाद मेरी ज़िंदगी के अंदर एकदम चेंज आ गया। और मैंने कहा खुदावन आज के बाद मैं अपनी पूरी ज़िंदगी तेरे लिए वक्फ करता हूँ। और उसके बाद मैंने FGA बाइबल कॉलेज के अंदर आया, लाहौर FGA बाइबल कॉलेज के अंदर। वेरी गुड। वहाँ पर मैंने 2 साल सेमिनरी की, 2012 से 2014 तक। खुदावन का शुक्र है वहाँ पर मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत सारे असाज़ा से सीखने को मिला। और खुदावन का शुक्र है अब मैं गोटकी सिंध के अंदर खुदावन की खिदमत कर रहा हूँ। जब मैं बाइबल कॉलेज के अंदर था तो मैंने खुदावन से कहा, खुदावन कि मुझे कोई ऐसा इलाका बता यहाँ पर जाकर मैं खिदमत करूँ। हमें बाइबल कॉलेज के अंदर टाइम दिया जाता था दोपहर के टाइम कि आप जाकर दुआ करें कि आप किस इलाके के अंदर खिदमत करना चाहते हैं। तो मैंने खुदावन से कहा, खुदावन ने मुझे सिंध के लिए बोझ दिया, मैं सिंध के लिए दुआ करता, खुदावन मैं चाहता हूँ कि मैं सिंध के अंदर जाकर खिदमत करूँ। जब मैंने सिंध के अंदर खिदमत का आगाज़ किया करना शुरू किया, पहले दिन जब मैं गया तो वहाँ पर मेरी कोई वाकफियत नहीं थी। मैंने स्टेशन पे पूरा दिन गुजार दिया, खाने के लिए कुछ नहीं था, बस पानी पीकर गुजारा कर रहा था। और मैंने कहा, खुदावन मैं इस इलाके के अंदर आया हूँ, तू मुझे इस इलाके के अंदर कसर से इस्तेमाल करेगा। और कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ कि मेरी वहाँ पर पानी पी कर मेरी अंतड़ियों के अंदर ज़ख्म हो गए। मैं फिर वापस खाने वाले शांति नगर आया, यहाँ से फिर इलाज करवाया, फिर मैं वापसी गया। मैंने कहा, खुदावन अगर तूने मुझे उस इलाके के लिए बोझ दिया है तो मैं चाहता हूँ कि मैं इस इलाके में रहकर तेरी खिदमत करूँ। तो खुदावन का शुक्र है, खुदावन ने अब बहुत सारे लोग दिए हैं जिनके अंदर मैं खिदमत कर रहा हूँ। मारवाड़ी लोगों के अंदर, भीड़ कबीले के लोगों के अंदर, क्रिश्चियन लोगों के अंदर और हिंदुओं के अंदर भी खुदावन की खिदमत कर रहा हूँ। वहाँ पर हिंदुओं के बहुत ज़्यादा मंदिर हैं, लेकिन खुदावन का शुक्र है मैं चाहता हूँ वहाँ पर खुदावन का एक घर हो, यहाँ पर लोग आज़ादी से खुदावन की इबादत कर सकें। आमीन, आमीन, आमीन। बड़ी खूबसूरत गवाही है कि कैसे खुदावन ने जवान को बदला और खुदा किस एरिया के अंदर, जैसे मैंने शुरू में बताया कि उस एरिया के अंदर खिदमत करना बहुत मुश्किल काम है। कुछ हालात इस तरह के हैं, कुछ वो एरिया इस तरह का है कि वहाँ पर रहना भी बहुत मुश्किल है, ज़िंदगी का गुजारना वहाँ पर। वो लोग जो वहाँ पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मैं कहता हूँ मैं सलूट पेश करते हैं उन लोगों को जो वहाँ पर रहकर ज़िंदगी के जो दिन गुजार रहे हैं। लेकिन हमें आज अपनी तवज्जो जो है उन एरियाज़ की तरफ देनी है जहाँ पर आज तक खुदा उनका कलाम नहीं पहुँचा। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं अपने प्यारे भाई के लिए जो खुदा की खिदमत उस एरिया के अंदर कर रहा है, और वहाँ पर लोगों की जो बड़ी ज़रूरत है कलाम को सीखने की, कलाम को सुनने की, उस ज़रूरत को वो पूरा कर रहे हैं। खुदा अपने बंदा को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है, और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। मैं मानता हूँ कि आज आपने यकीनन इन गवाहियों के वसीला से बरकत पाई है, तो खुदा आपको बरकत दे। आप इस वक्त प्रेस टीवी देख रहे हैं, यहाँ पर वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएँगे और खुदा के कलाम की बातों को सीखेंगे, आप यकीनन बरकत पाएंगे। खुदा आप सबके साथ हो। आमीन, आमीन। Your Miracle Day. Your Miracle Day.
वेलकम बैक। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, हमारा खुदावन जिंदा है और मैं मान रखता हूँ कि आज आपने यकीनन बरकत पाई है। मेरे जीजो, भी वक्त है कि हम खुदा के कलाम की बातों को एक दूसरे के साथ शेयर करें और आज आप यकीनन बरकत पाएंगे। आए मेरे साथ देखते हैं कलाम मुकदस को, खोलिए मेरे साथ जबूर की किताब 127 जबूर, उसकी पहली आयत कलाम मुकदस में से हम पढ़ेंगे। और जिस तरह रोज़ मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर करता हूँ और मैं हमेशा कहता हूँ कि ज़रूर आप अपनी बाइबल को हमारे साथ लिया करें। अगर आप अपने घर के अंदर हैं तो आप अपनी बाइबल को हमारे साथ खोल सकते हैं, आप रेफरेंस को नोट कर सकते हैं, बहुत सारी बातों को आप लिख सकते हैं ताकि आप दूसरों को सिखाने वाले बने। आए देखें मेरे साथ जबूर 127 उसकी पहली आयत को पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अब्स है, अगर खुदावंद ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगेबान का जागना अब्स है। खुदा के कलाम के पढ़ने और इसको सुनने वालों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, आमीन आमीन। पर सब आज हम बात करेंगे, अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अब्स है, कि जिस तरह आज हर शख्स ये चाहता है कि उसके पास खूबसूरत घर हो, हर शख्स ये चाहता है, मैं भी आसमानी घर की बात करूँगा कि हर ये शख्स चाहता है कि वो आसमानी मकाम में भी जाए और खुदा की बादशाही का हिस्सा बने और आसमान पर भी उसके खूबसूरत घर मिले। लेकिन इन सारे कामों के पीछे सबसे पहले मैं समझता हूँ खुदा की मेहरबानी होना और खुदा के करम की निगाह होना ये इंतहाई ज़रूरी है। हम अपनी मेहनत से ना तो ज़मीन पर घर बना सकते हैं ना ही आसमान पर कुछ हासिल कर सकते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे इस आयत के तलक से? मैं ये कहना चाहूँगा कि ये हकीकत है कि अगर खुदावंद यीशु मसीह मेरी ज़िंदगी में ना होता तो आज ये सब कुछ ना होता। आमीन आमीन। अगर ये सब कुछ हुआ है तो कलाम के ही सबब से हुआ है। प्रेज़ गॉड। क्योंकि कलाम मुकद्दस के अंदर ये बड़ा खूबसूरत वादा है कि जब हम उसके ताबे हो जाते हैं वो हमारे लिए सब कुछ कर देता है। आमीन। उसने मेरे लिए ये सब कुछ किया है क्योंकि अगर खुदावंद मेरे साथ ना होता और मैं अगर अपनी ज़िंदगी खुदावंद को ना देता तो शायद ये कभी ऐसा ना होता। लेकिन जब से मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी हुई है और मसाइल आए, मुश्किलें आईं, लेकिन ये मेरे सीखने का एक टाइम था और उसमें मैंने सीखा। लेकिन आज मैं शुक्रगुजारी करता हूँ, ये खुदावंद ही ने मेरे हाथों को पकड़ा है और इन हाथों को, जिन हाथों में एक वक्त खून बहता था, मसाइल थे, मुश्किलें थी, लेकिन आज शुक्रगुजारी ये खूबसूरत हाथ हैं जिनसे मैं अपने प्यारों को, अजीज़ों को जो दुख में हैं, बताना चाहता हूँ कि देखिए वही खुदा है जिसको मैंने अपना आप दिया और उसने मेरे लिए सब कुछ बदल दिया, हालात बदल दिए। एक वक्त तक घर भी नहीं था लेकिन आज खुदा का शुक्र करता हूँ कि मेरे पास रहने के लिए घर ज़मीन पर भी है और एक बड़ी उम्मीद है एक वक्त आएगा कि मैं इसी मान से अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ कि मैं आसमान पर यीशु मसीह के साथ रहूँगा। प्रेज़ द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत बात आप कर रहे हैं, अगर खुदावंदी शहर की हिफाजत ना करे निगेबान का जागना अब है। हम दुनिया के अंदर रहते हुए देखते हैं कि हम हर लम्हा हर पल कोशिश करते हैं, ये भी मेरा हो जाए, ये भी मेरा हो जाए, ये भी मेरा हो जाए, और फिर दूसरी तरह हम अपनी हर उस चीज़ की बजाते खुद हिफाजत करना चाहते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कलाम मुकद्दस में लिखा है कि अगर खुदावंद ही निगेबान ना हो कुछ नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। क्या कहना चाहेंगे आप इस? मैं ये कहना चाहूँगा कि ये खुदावंद की बड़ी मेहरबानी है, हकीकत है, इंसान चाहता है लेकिन जब तक खुदावंद उसके साथ ना हो, जब तक वो खुदावंद के साथ ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। उस वक्त होता है जब हम, खुदा तो हमारे साथ है लेकिन जब हम खुदावंद के साथ वफादारी करते हैं, ताबेदारी करते हैं, वो हमें बाइस बरकत बनाता है, वो हमें संभालता है, वो हमारे लिए सब कुछ बेहतर कर देता है और हिफाजत भी करता है। हम शुक्रगुजार हैं कि हम जब भी घर से निकलते हैं अपने खुदावंद को साथ लेते हैं, वो हमारे साथ रहता है, हमें संभालता है, हमारी हिफाजत करता है, सलामती के साथ हम अपनी मंजिल पर पहुँच जाते हैं। और अगर ये खुदावंद ने हमारी फाज किया कि आज सुबह हम 5 बजे घर से निकले हैं, सलामती के साथ आपके पास पहुंच गए और ये मौका मिला कि बता सके कि खुदा हमारी हिफाजत भी करता है, खुदा हमारी ज़रूरतें भी पूरी करता है और जो कुछ हमारे पास नहीं होता वो भी मुहैया कर देता है, वो भी हमें मुहैया कर देता है। बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर किया। जी भाई अजमल, आपको खुदावंद ने ब्लेस किया है, आप प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं, आप एक भी एक सोसाइटी भी बना रहे हैं आप, और मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा काम है सोसाइटी बनाना, एक जगह
جگہ لینا، بعد میں اس کو سوسائٹی کی شیپ دینا، یہ کوئی عام کام نہیں ہے، لیکن خداوند نے آپ کو بلیس کیا ہے، خداوند نے آپ کو خوبصورت فیملی دی ہے، خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں آپ کی فیملی کے لیے، خدا نے آپ کو بیٹے دیے، بیٹی دیے، اور ایک اچھا جیون ساتھی دیا جو آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ سب کچھ خدا کی مہربانی کے وسیلہ سے، انسان اپنی کوشش کر کے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا، بلکہ ایک قدم بھی ہم اپنی مرضی سے اٹھا نہیں سکتے، ایک سانس بھی ہم اپنی مرضی سے نہیں لے سکتے۔ اگر یہ آج سانسیں چل رہی ہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ خدا کی پاک مرضی ہے۔ اگر آج آپ اتنی دور سے سفر کر کے اپنی گاڑی پہ ٹریول کر کے آپ آج ہمارے ساتھ پریس ٹی وی کے اسٹوڈیو کے اندر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ خدا ان کی پاک مہربانی اس کی مرضی کے مطابق ہے، ادروائز ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں جی بالکل اس اپنے اس حوالہ سے، اس آیات مبارکہ سے میں کہتا ہوں کہ یہ 110% رو آمین کہ خداوند جس شہر کی حفاظت نہیں کرتا، جاگنے والے کا جاگنا ابس ہے۔ اسی طرح میں وہیں سے پھر شروع کرتا ہوں کہ ہماری مدر نے بے شمار شفاعت کی ہمارے لیے، آمین آمین آمین، اور اس کے بعد میری مسز وہ بڑی شفاعت کرتی ہیں، گھر سے نکلتے ہیں شفاعت کرتی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ تو ہمارا ایک ہے نا جی کہ ایمان ہے، ایمان کا حصہ ہے، مگر سب سے بڑی بات تو وہی ہے کہ خداوند کا پاک فضل ہمارے ساتھ ہے، اور یہ ساری برکتیں جو ہیں، کبھی تو ایسا تھا کہ جب ہم سوچتے تھے کہ ایسا کریں گے لاہور میں، ایسے کریں گے، تو وہ ساری چیزیں خیال لگتا تھا، خواب لگتا تھا، مگر آج میں کہتا ہوں کہ واقعی خداوند خدا جب تک گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی کوشش ابس ہے۔ سب سے پہلے ہم نے لاہور میں اپنا ایک گھر بنایا، اس کے بعد پھر گھر خریدے، پھر پراپرٹیز خرید کے گھر بنا کے بیچے، آج یہ ہے کہ آج ہم ایک سوسائٹی لانچ کر دی ہم نے، ٹھیک ہے جی، تو یہ خداوند کا شکر ہے، اور واقعی کہ خدا جب چاہتا ہے تبھی انسان کو ملتا ہے، اور تبھی سرفرازی آتی ہے، تبھی اسے سربلندی ملتی ہے، تبھی خداوند جو ہے نا گھروں کو آباد کرتا ہے اور گھر بناتا ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ خداوند خدا جو ہے وہ ہمیں اسی طرح اپنے فضل سے مالا مال رکھے، اور تمام کرسچنز کو اور ملک پاکستان کے تمام رہنے والوں کو خداوند خدا اسی طرح جو ہے نا وہ نوازے اپنے پاک فضل کے وسیلہ سے، اور ہر بندے کے پاس اپنا گھر ہو اور وہ اپنے گھر میں رہے اور خداوند کا شکر کرے، کیونکہ خداوند خدا ہی گھر بناتا ہے۔ ادروائز اپنی کوششوں سے، تو میں پچھلے 20 سال سے لگا ہوا ہوں کہ میں آگے بڑھوں آگے بڑھوں، مگر بزنس بھی جو ہے وہ اتنا بڑا نہیں تھا، مگر سب کچھ ہو رہا تھا خداوند کے فضل سے۔ آج یہ ہے کہ خداوند نے بے شمار برکات سے نواز دیا ہے، خداوند کا شکر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خداوند کا پاک فضل جو ہمارے ساتھ ہے، اور آج ہم اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اور گھر بنا کے لوگوں کو بھی دے رہے ہیں۔ پریز دی لارڈ، بڑی خوبصورت باتیں خدا کے بندہ نے بتائی ہیں کہ واقعی اس کے فضل کے بغیر ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ ایک وقت ایسا کہ جن بچوں کے سر سے باپ کا سایہ بھی اٹھ جائے اور ایج بھی بہت چھوٹی ہو، لیکن اگر کلام مقدس میں لکھا ہے تیرا باپ چھوڑ جائے، کوئی بھی تجھے عزیز چھوڑ جائے، رشتہ دار چھوڑ جائیں، لیکن میں تمہیں کبھی نہ چھوڑوں گا۔ اور یہ خداوند کی مہربانی ہے کہ خدا نے اپنے لوگوں کو سنبھالا، اگرچہ باپ اس دنیا سے چلا گیا، لیکن خداوند جو تسلی دینے والا ہے، خدا جو سنبھالنے والا ہے، وہ ساتھ رہا، اور آج خداوند نے انہیں مضبوط ستون بنا کر کھڑا کیا ہوا ہے۔ خدا کی شکر گزاری۔ جی بولیے کہ خداوند نے میری زندگی میں، میں کہتا ہوں خداوند کا ایک پلان، اور میری مدر کی جو ہے پریئر شفاعت جو انہوں نے ہمارے لیے کی، کہ خداوند نے آگے مجھے جیون ساتھی جو دیا، وہ میرے، میں سمجھتا ہوں یہ میرے بزنس میں، میرے کاروبار میں، کیونکہ میں چونکہ بزنس کرتا ہوں، اور بزنس مین کبھی ڈاؤن کبھی اپ جاتا ہے، اور میرے گھر کا سارا جو سلسلہ ہے وہ میری مسز کی سیلری اتنی ہے کہ مجھے کبھی جو ہے اپنے کچن کی کوئی ٹینشن نہیں آئی، خدا کی شکر گزاری، ٹھیک ہے جی، اور وہ کبھی مجھے یہ نہیں ہوا کہ جی ابھی فلاں بچے کی فیس رک گئی ہے یا گھر میں کیوں، انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ خدا کے کاموں کے لیے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اپنا بھی جو ہدیہ جات ہیں وہ بھی، اور میں بھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ملا کے نا، کیونکہ سیٹسفیکشن ہے، ہم جب کہیں بیج بوتے ہیں نا تو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ خداوند نے جو ہے نا ہمارے لیے وہ تمام دروازے کھول دیے ہیں،
और मेरी मिसेस जो है, मैं समझता हूँ कि उसका मेरे साथ एक बहुत बड़ा जो है ना वो कंट्रीब्यूशन है इस सारे मेरे बिजनेस में भी और मेरी सियासत में भी और मेरे सोशलिज्म में भी जो मैं खुदा आपको बरकत दे। बड़ी खूबसूरत बात है और खुदा आपको इसी तरह सलामत रखे और आप इसी तरह शाना बशाना मिलकर खुदा के काम के लिए बढ़ते रहें चलते रहें। इनके साथ हमारे प्यारे भाई पास्टर शहजाद यूसुफ, चाहूँगा कि ज़रूर आप भी इस आयत के तलक से कुछ ना कुछ हमारे साथ शेयर कीजिए। भाई साहब मैं बताना ये चाहता हूँ ये जो आयत कि अगर खुदावंद ही घर ना बनाए, कई दफ़ा इंसान अपनी कोशिश बड़ी करता है घर बनाने की आगे बढ़ने की, लेकिन उतनी देर तक इंसान आगे नहीं बढ़ सकता जितनी देर तक खुदा उसके साथ ना हो। जब हम अपने साथ खुदा को लेकर चलेंगे जो काम करेंगे खुदा उसमें मदद करेगा, हमारी रहनुमाई करेगा और खुदा हमारी मदद करता है। अब बनाने वाले की मेहनत अबस है, वो कोशिश तो करता है कि वो आगे बढ़े अपने घर को बेहतर बना सके, लेकिन होता ऐसा नहीं है। क्यों ऐसा नहीं होता? वजह ये है कि उसका जो तल्लुक है वो खुदा के साथ नहीं होता। फिर खुदा भी उससे इतनी मोहब्बत तो करता है, लेकिन वो शख्स जो है वो खुदा से दूर रहता है और खुदा भी देखता है कि अपनी कोशिश से क्या कर सकता है, लेकिन वो अपनी कोशिश से कुछ नहीं कर सकता। और आगे क्या लिखा, अगर शहर की हिफाजत खुदा ना करे। कई दफ़ा निगाहबान जागने की कोशिश करते हैं कि वो शहर की हिफाजत कर सकें, लेकिन उनके होते हुए भी कोई ना कोई शहर में कुछ ना कुछ हो जाता है। लेकिन जितनी देर तक हमारा ताल्लुक खुदा के साथ नहीं है उतनी देर तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। अपनी मेहनत तो ज़रूर कर सकते हैं। आज दुनिया के अंदर लोगों को देखते हैं वो मेहनत मजदूरी करते हैं आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन उनके ज़िंदगी के अंदर सुकून नज़र नहीं आता, इत्मीनान नज़र नहीं आता, ना उनके पास कोई तसल्ली है। घर भी बना लेते हैं लेकिन वो उस घर के अंदर चैन से रह नहीं पाते, सुकून से रह नहीं पाते। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वो पता नहीं क्या कुछ करते हैं, गोलियाँ खाते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं अपने आप को, कहीं उन्हें सुकून मिल जाए, इत्मीनान मिल जाए, लेकिन इत्मीनान उस वक्त मिलेगा जब हम मसीह के साथ रहें। आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के बंदा ने भी की हैं कि बाज़ात हम मेहनतें कर कर के कुछ बना लेते हैं, लेकिन अगर उसमें खुदा की मर्ज़ी शामिल ना हो तो सुकून और इत्मीनान नहीं मिलता। परेशानियां ही परेशानियां, मुश्किलात ही मुश्किलात, दुख रोग बीमारियां और तरह तरह की परेशानियां हमारा पीछा ही नहीं छोड़ती। लेकिन मेरे अजीज़ों, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपको सरफराजी दे, अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपको तरक्की दे, खुदावंद आपको बढ़ाए, खुदावंद आपकी हदों को बढ़ाए, तो फिर ज़रूर है कि आप खुदावंद के ताबिया हो जाएं। आप अपनी ज़िंदगी खुदा के कलाम के सांचे में ढालिए, उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के आयाम गुजारिए। तो मैंने जिस तरह शुरू में ये कहा कि कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है, ये फरमाता है कि हमें खुदा की बादशाही की तलाश करनी है, तो बाकी सारी चीज़ें जो हैं ये खुद ब खुद हमें मिल जाएंगी। और खुदा हमारे लिए रास्ते भी बनाएगा, खुदा हमारे लिए रास्ते निकालेगा। और अगर वो खुदा जो अपने लोगों के लिए चट्टान में से पानी निकालने की कुदरत रखता है, वो खुदा जो समंदरों को दो हिस्सों में तकसीम करने की कुदरत रखता है, वो खुदा अपने लोगों को मुश्किलात से निकालने और सरफराजी देने की भी कुदरत रखता है। तो आज हमें ज़रूरत है कि अगर आप सरफराजी चाहते हैं, बरकत पाना चाहते हैं, तो फिर अपने खुदा के ताबे हो जाइए और उसके ताबे रहकर ज़िंदगी बसर कीजिए। तो खुदावंद आप सबको बरकत दे। और आज मैं इमारतों के यकीनन आपने खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पाई है। आए अपने सरों को झुकाएंगे, हम सब मिलकर आप लोगों के लिए बरकत की दुआ करेंगे ताकि खुदावंद का हाथ आप लोगों पर इसी तरह ठहरा रहे और आप खुदावंद में बढ़ते चले जाएँ। आए अपने सरों को झुकाते हैं। खुदा बाप, तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे फजल, तेरे रहम, तेरे तर्स, तेरी मेहरबानी के लिए जो तूने हम पर की है। खुदा तूने अपने खादमीन पर की, तू अपने खादमों को यहाँ पर लेकर आया और ऐ खुदा तूने अपने लोगों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। हम मिलकर तेरे लोगों के लिए जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं तुझसे बरकत चाहते हैं। और ऐ खुदा इसी तरह मैं तेरे बंदा पास्टर यूसुफ साहब के लिए, भाई अजमल के लिए और खुदा तेरे बंदा पास्टर शहजाद यूसुफ
یوسف کے لیے تو اس سے برکت چاہتا ہوں خدا. ہم مل کر ملک پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں, پاکستان کی سلامتی ہو, پاکستان دن دگنی اور رات چگنی ترقی پائے خدا. تمام خدا وہ ادارے جو پاکستان کی حفاظت کے لیے کام کرتے ہیں ان کی سلامتی چاہتے ہیں, حکومت پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں. ہاں خدا پاک خدا تیرا ہاتھ ملک پاکستان پر ہے اور پاکستان میں بسنے والے سلامت رہیں مسیح خدا یسوع کے نام سے. آمین آمین آمین. پاسٹر صاحب ہم آپ کے شکر گزار ہیں آپ اتنے دور سے ہمارے پاس آئے ہیں تاکہ خدا کے کلام کی باتیں آج کلیسیا تک پہنچائی جائیں. خدا آمد آپ کو برکت دے, خدا آپ کی خدمت کو اور وسیع کرے. بھائی اجمل آپ کے لیے بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اور پاسٹر شہزاد صاحب آپ کے لیے بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. خدا آپ سب کو برکت دے. تو ناظرین خدا آپ سب کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس پاکستان, گاڈ بلیس پریس ٹی وی. آمین. Your Miracle Day.